आज के वीडियो में आपको सिद्धू मूसेवाला की लास्ट बर्थडे सेलिब्रेशन के बारे में बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें। जैसे कि आप सब जानते हैं कि सिद्धू मूसेवाला अब हमें नहीं रहे और उनके जाने पर पूरा देश बहुत ज़्यादा दुखी है। सिद्धू मूसेवाला के जाने पर उनके फ्रेंड्स फैमिली उन्हें ट्रिब्यूट दे रहे हैं, उन्हें याद कर रहे हैं। सिद्धू मूसेवाला की म्यूजिक वीडियोस में काम करने वाली, उनके साथ काम करने वाली उनकी फ्रेंड सोनिया मन ने सिद्धू मूसेवाला की लास्ट बर्थडे सेलिब्रेशंस की कुछ पिक्चर शेयर की हैं। देखा जा सकता है कि सिद्धू मूसेवाला अपनी फ्रेंड सोनिया के साथ बर्थडे रोड साइड पर सेलिब्रेट कर रहे हैं, जहां पर वो गाड़ी के ऊपर केक रख कर केक काट रहे हैं और रात को वो केक काट कर एक दूसरे को केक खिला रहे हैं और ये बर्थडे बहुत ही अच्छे तरीके से सेलिब्रेट कर रहे हैं। सोनिया ने ये वीडियो शेयर की और साथ में कैप्शन में लिखा कि ऑलवेज मेमोरीज लेफ्ट बिहाइंड स्टिल आई कांट बिलीव सीम्स लाइक ड्रीम रेस्ट इन पीस माई फ्रेंड विल मिस यू सिद्धू मूसेवाला। इसके अलावा भी सिद्धू मूसेवाला के डिफरेंट फ्रेंड्स भी उनकी कुछ वीडियोज और पिक्चर्स शेयर कर रहे हैं जिसमें वो उनके साथ थे और वो दोबारा से वो यादें ताज़ा कर रहे हैं और वो यही बात कर रहे हैं कि किसी को भी यकीन नहीं आ रहा कि सिद्धू मूसेवाला इस तरह से छोड़ कर जा सकते हैं। जो भी हुआ उनके साथ बहुत बड़ा अन्याय हुआ है और उन्हें इंसाफ की बहुत ज़रूरत है। सिद्धू मूसेवाला के फादर ने भी चीफ मिनिस्टर पंजाब को बहुत ही इमोशनल लेटर लिखा है जिसमें उनका यही कहना था कि उनका सिर्फ एक ही बेटा था और उसे जिस तरह से कत्ल कर दिया गया ये बहुत गलत है। वो चाहते हैं कि उसके साथ इंसाफ हो, उसे इंसाफ मिले और उसके कातिलों को सख्त सजा मिले। और हम भी ऐसा ही गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि इस सब को खत्म करने का सिर्फ एक ही तरीका है कि जिसने जो गलत किया है उसको उसकी सजा दी जाए और अगले को आने से इस तरह से करने से रोका जाए, कोई लॉ बनाया जाए ताकि लोग डरें और ऐसा कोई काम ना करें और किसी का इस तरह से कोई जवान बच्चा इस दुनिया से ना चला जाए। हम सिद्धू मूसेवाला की फैमिली के इस दुख में उनके साथ हैं। आप सिद्धू मूसेवाला की ये बर्थडे सेलिब्रेशंस देखकर क्या कहना चाहेंगे हमें कमेंट्स में बताना ना भूलिएगा।